अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? फ्लावर नहीं, फायर है। हम मालूम है, तेरे बाप को मत सिखा, चल। ये बाबूराव का स्टाइल है, तू ले। ये क्या है? औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर बहुत बेकार होता है। तुम्हारा कुछ पूछा मैंने कुछ? जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू। बैगन। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। अरे कहना क्या चाहते हो? हे भगवान, ये क्या हो रहा है? अरे एक्साइटमेंट मतलब क्या? कहाँ बैठा हूँ, किससे बात कर रहा हूँ, क्या बात कर रहा हूँ, समझ में नहीं। कंट्रोल कंट्रोल। बैगन। बेटा, तुमसे ना हो पाएगा। मरना है क्या भोसड़ी के? मरना तेरे को डर नहीं लगता? हाँ भाई। मार साले का खोपड़ी तोड़ साले। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना। पार्टी बदल लिया साला। सिस्टम पार देंगे, सिस्टम पार देंगे। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? क्या बोला तूने? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। अच्छा बात नहीं है। यही नहीं, अभी और सुनिए। के अब ये कौन है बे? ओ भाई, ये क्या है? कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये?